हाय फ्रेंड, गाड़ी आज हमारे पास मारुति सुजुकी वैगनर के सीरीज इंजन। तो आज गाड़ी का हम लोग कंप्लीट सर्विस करेंगे और क्लच प्लेट भी रिप्लेस करेंगे। क्लच हार्ड है इसका, तो अभी क्लच प्लेट खोल रहे हैं इसका। और ब्रेक मारने पे भी आवाज़ आ रहा था, तो ब्रेक पैड तो पूरा गया हुआ है। उसका ब्रेक पैड भी चेंज करेंगे और डिस्क पॉलिश करेंगे। और अब यहाँ पे देख सकते गियर ड्रेन करती है रोज आज हो रहा है। और अब इसका हम लोग क्लच प्लेट खोल रहे हैं। बैटरी वगैरह सब निकाल दिया, पाइपलाइन वगैरह सब निकाल दिया है। राउंडिंग का बोर्ड खोल रहे हैं और क्लच प्लेट निकालते हैं। क्लच प्लेट का कैसा कंडीशन है देखते हैं। क्लच पूरा हार्ड था इसका। और इसका इंजन ऑयल फिल्टर, एयर फिल्टर, एसी फिल्टर भी चेंज करेंगे सब। और ब्रेक पैड भी डालेंगे। फिर राइट साइड का ब्रेक पैड निकाला नहीं है, यहाँ पे एक्सल वगैरह सब निकाल दिया है। ब्रेक पैड पूरा ख़त्म है। तो हम लोग क्लच प्लेट खोल लेते पहले। क्लच प्लेट की क्या कंडीशन है देखते हैं, उसके बाद सर्विस का देखते हैं। फ्लाईव्हील बेयरिंग पूरी गई हुई है। क्लच प्लेट भी पूरा गया हुआ है। फ्लाईव्हील बेयरिंग डाल दिया है। अभी हम लोग इसका डिस्क खोल रहे हैं। डिस्क भी पॉलिश करेंगे और ब्रेक पैड भी नया डालेंगे। क्लच प्लेट वगैरह खोला है, क्लच बेयरिंग वगैरह सब नया डालेंगे उसका। फ्लाईव्हील बेयरिंग भी नया डालेंगे। अब इसका डिस्क खोल रहे हैं हम लोग। इसका हम लोग टोटल बॉडी भी क्लीन करेंगे। टोटल बॉडी भी प्रॉब्लम है थोड़ा हेडलिंग का, तो वो भी खोल रहे हैं हम लोग, वो भी साफ़ करेंगे। देख सकते हैं कितना कचरा हुआ है। टोटल बॉडी पूरा चौका बेस का, वो भी खोलेंगे, वो भी क्लीन करेंगे। इसका एयर फिल्टर हम लोगों ने खोला है, ये भी खराब है, भी डालेंगे। गाइस देख सकते हैं इसका क्लच प्लेट है पूरा ख़राब हो गया है। और ये फ्लाईव्हील खोला है, इसका रिलीज बेयरिंग है। और ये फ्लाईव्हील बेयरिंग है, तो मैंने चेंज कर दिया है। ये देख सकते हैं नया डाला है। तो अभी हम लोग इसका ओपन किए और ये टोटल बॉडी भी क्लीन कर रहे हैं। टोटल बॉडी दिखाओ जरा। ये देख सकते हो पूरा चौका पे थोड़ा हेडलिंग का इश्यू था, वो भी साफ़ करेंगे अच्छे से प्रॉपर। और डिस्क वगैरह भी खोल दिया है, ये भी पॉलिश करेंगे। एयर फिल्टर भी ख़राब है, ये भी चेंज करेंगे। सब मैंने खोल दिया है, अभी सब फिटिंग करते और दिखाता हूँ आपको क्या क्या डाला है इसमें। तो अभी हम लोग पहले टोटल बॉडी क्लीन करके ले रहे हैं अच्छे से। ये सेंसर है इसका, ये भी थोड़ा जाम है, ये फ्री करेंगे। देख सकते हो कितना जाम है, टोटल बॉडी पूरा काला काला हो गया है। हम लोग तो अच्छे से क्लीन करेंगे। आरपीएम का इशू इसकी वजह से ही आता है, हेडलिंग पे गाड़ी बंद पड़ रही थी। ऐसे घूमना चाहिए एकदम फ्री। थोड़ा भी जाम रहेगा तो हमारा आरपीएम का प्रॉब्लम आएगा। तो ये फ्री करते हैं अच्छे से हम लोग सब साफ़ करके ले लेते और फिर इंजन ऑयल वगैरह भी डालेंगे, चेक करते सब डाल के अच्छे से। तो हम लोग स्पार्क प्लग खोल रहे हैं। पाउडर छोड़ते हैं, नया डालना पड़ेगा। स्पार्क प्लग भी चेंज करेंगे हम लोग, प्लग भी ख़राब हुआ है इसका। ये इसका क्लच प्लेट, प्रेशर प्लेट ओरिजिनल, इसका बॉक्स है, देख सकते हो। हम लोग इसको क्लच प्लेट, प्रेशर प्लेट और इसका डिस्क भी नया डालेंगे हम लोग। ये डिस्क है, हम लोगों ने पॉलिश किया नहीं है, वो पूरा ख़त्म हो गया था, तो ये भी नया डालेंगे। दोनों साइड का है, राइट लेफ्ट का दोनों लेके आए।
और इसका क्लच प्लेट, प्रेशर प्लेट, इसका इंजन ऑयल है और एक केबल है, केबल भी डालेंगे हम लोग, एक्सीलेटर केबल है। और इसका एसी फिल्टर, स्पार्क प्लग भी है। यहाँ पे दिखाता हूँ, इसका एयर फिल्टर है, ऑयल फिल्टर है ओरिजिनल, हिंदी का पैकेट, और इसके ब्रेक पैड्स है ओरिजिनल। और ये हमारा है रिलीज़ बेयरिंग, ये भी नया डालेंगे। इसका स्पार्क प्लग और साथ में ऑयल भी है, ट्रांसमिशन ऑयल, गियर ऑयल और कूलेंट है। तो अभी हम लोग सब फिटिंग कर लेते हैं फाइनली। एसी फिल्टर भी है इसका, हम लोग सब फिटिंग कर लेते हैं और देखते हैं बाद में फाइनल करने के बाद क्या रिज़ल्ट आता है। तो गाइस यहाँ पे हम लोगों ने क्लच प्लेट नया डाल दिया है, देख सकते हो फिटिंग चालू है। नया डाल रहे हैं, इसका जूना इधर है। और हम लोग डिस्क भी नया डालेंगे क्योंकि ब्रेक मारने पे आवाज़ आ रहा था, तो डिस्क भी पतला हो गया था पूरा। यहाँ पे देख सकते हैं ये जूना वाला है। तो हम लोग सब ओरिजिनल सामान डाल रहे हैं इसमें, डिस्क भी ओरिजिनल है, ब्रेक पैड भी ओरिजिनल है, क्लच प्लेट, प्रेशर प्लेट, रिलीज़ बेयरिंग सब डाल रहे हैं हम लोग। तो अभी सब फिटिंग करके ले लेते हैं। क्लच प्लेट तो डाल दिया है और अभी यहाँ पे टाइट कर रहे थे सब अच्छे से। इसका होल एकदम प्रॉपर रखना पड़ेगा, तो गियर बॉक्स में डालने के लिए तकलीफ होता है बाद में। यहाँ पे देख सकते हैं इसका सेंटर मिलाना पड़ता है प्रॉपर, ये तो गियर बॉक्स डालने के लिए तकलीफ होता है। टाइट कर देते हैं सब अच्छे से सारे बोल्ट। अब इसका बेयरिंग भी डाल दिया है और अभी गियर बॉक्स डालेंगे अंदर, फिटिंग करेंगे गियर बॉक्स को। गियर ऑयल का नट भी लूज कर लेते हैं, तो बाद में तकलीफ होती है। गियर बॉक्स फिटिंग करेंगे इसका। यहाँ पे हम लोग गियर बॉक्स फिटिंग कर रहे हैं। पकड़ोगे इरफान भाई। हम लोगों ने नया डिस्क डाल दिया है और ब्रेक पैड भी नया डाला है, ये देख सकते हो। अभी सब फिटिंग कर रहे हैं हम लोग। ओरिजिनल डिस्क है, ओरिजिनल ब्रेक पैड भी है। तो फिटिंग करके ले लेते हैं अच्छे से। ये राइट साइड का भी लेफ्ट साइड का भी लगाएंगे। गियर बॉक्स भी चढ़ा दिए, सब फिटिंग कर दिया। अभी सब फिटिंग करके ले लेते हैं अच्छे से। तो गाइस हम लोगों ने यहाँ पे सब फिटिंग कर दिया है, कूलेंट वगैरह भी डाल दिया, कूलेंट का डब्बा नया डाला है और क्लच प्लेट वगैरह, प्रेशर प्लेट वगैरह सब फिटिंग कर दिया है और टायर वगैरह भी लगा दिया है। डिस्क नया डाला है, ब्रेक पैड भी नया डाला है, गियर ऑयल वगैरह भी डाल दिया है। यहाँ पे टायर वगैरह लगा दिया है, डिस्क पैड, ब्रेक पैड डाल के ओरिजिनल डाला है सब। और गाड़ी भी स्टार्ट रखा है, एयर फिल्टर वगैरह सब नया डाला है। इसका जूना दिखाता हूँ आपको। ये एयर फिल्टर, एसी फिल्टर, क्लच प्लेट, इसका डिस्क सब नया डाला है। इसका इंजन ऑयल, इसका बेल्ट भी बराबर है, बेल्ट वगैरह सब चेक किया है। इसका ब्रेक ऑयल देखते, ब्रेक ऑयल भी है नया, ब्रेक पैड वगैरह सब नया डाला है ना। सब फिटिंग करते हैं, जैक डाउन कर रहे हैं। एक छोटा सा ट्रायल लेंगे, देखते हैं क्लच स्मूथ हुआ कि नहीं। क्लच पहले पूरा हार्ड था, अभी
एकदम स्मूथ है। चालू मत कर। एक्सीलेटर केबल भी नया डाला है, ये देख सकते हो। जो खा गया था। तो अभी जैक डाउन कर रहे हैं और इसका एक छोटा सा ट्रायल लेते हैं और देखते हैं हमारी गाड़ी कैसे चल रही है। सब फिटिंग कर दी है, देख सकते हो। का ब्रेक भी खोल रहे हैं इसका, देख सकते हो आप लोग। ये भी सर्विस करके लगाएंगे। हम लोग क्लीन करके लगाएंगे अच्छे से। कचरा है, देख सकते हैं आप लोग। लेफ्ट साइड का है, ये भी क्लीन करके लेंगे अच्छे से। और ड्रम पे पॉलिश मार के लगाएंगे पेपर। यहाँ पे हम लोगों ने पीछे का ब्रेक क्लीन कर दिया है। अभी ये इसको हवा मार के पेपर मार के लगाएंगे अच्छे से। तो ब्रेक सेटिंग करेंगे थोड़ा। तो गाइस यहाँ पे हम लोग ट्रायल मार रहे हैं गाड़ी का। गाड़ी बहुत ही स्मूथी चल रही है। क्लच तो एकदम मक्खन के जैसा हो गया है, कोई प्रॉब्लम नहीं। गाड़ी एकदम बढ़िया चल रही है हमारी, ये देख सकते हो। मैं गाड़ी चला रहा हूँ, गाड़ी बहुत सॉफ्ट चलने लगी पहले से। पहले तो ब्रेक मारने पे भी आवाज़ आ रहा था, अभी ब्रेक में मार रहा हूँ, लेकिन कोई प्रॉब्लम नहीं है गाड़ी में। गाड़ी अच्छी चल रही गाइस, ये देख सकते हो। मैं चला रहा हूँ, यहाँ पे मैं चला रहा हूँ गाड़ी। गाड़ी बहुत ही अच्छी चल रही है। पहले तो क्लच पूरा हार्ड था गाड़ी में और बंद पड़ने का प्रॉब्लम था, ब्रेक मारने पे आवाज़ आ रहा था। तो हम लोगों ने ब्रेक डिस्क नया डाला है, आगे का पीछे का क्लीन किया है। क्लच प्लेट, प्रेशर प्लेट, उसका बेयरिंग वगैरह सब नया डाला है इसमें। और अभी गाड़ी हमारी एकदम स्मूथ हो गई है। गाड़ी साइड में ले लेता हूँ मैं। तो गाइस गाड़ी हमारी फाइनली रेडी हो गई है। गाड़ी में बहुत सारे प्रॉब्लम्स थे। गाड़ी हेडलिंग में बंद होने का प्रॉब्लम था, ब्रेक मारने पे आवाज़ आ रहा था, और क्लच भी पूरा हार्ड था उसका। तो हम लोगों ने क्लच प्लेट भी डाला है उसके अंदर, प्रेशर प्लेट, उसका बेयरिंग, फ्लाईव्हील बेयरिंग, और आगे का डिस्क नया डाला है, ब्रेक पैड ओरिजिनल डाला है, पीछे का ब्रेक सर्विस किया है, गियर ऑयल भी दूसरा डाला है, और एक्सीलेटर केबल भी दूसरा डाला है उसके अंदर। और हम लोगों ने बाकी के पार्ट भी सर्विस करके सब लगाए हैं अच्छे से। तो अभी मैं ट्रायल मारा हूँ गाड़ी का, कोई इशू नहीं है गाड़ी के अंदर, एकदम परफेक्ट चल रही है। क्लच तो एकदम स्मूथ हो गया है, कोई इशू नहीं है। गाड़ी गियर शिफ्टिंग वगैरह भी प्रॉपर है, ये देख सकते हो। गियर शिफ्टिंग में भी कोई इशू नहीं है। तो फाइनली गाड़ी हमारी रेडी हो गई है। तो गाइज़ आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करें। थैंक यू, धन्यवाद।